गाइस, आपने देखा होगा कि हम जब भी छींकते हैं तो हमारे जो सराउंडिंग में पर्सन्स होते हैं वो लोग ब्लेस यू कहते हैं। तो गाइस, क्या कभी आपने सोचा है कि छींका ही तो है, इसमें ब्लेस यू क्यों कहा जा रहा है हमें? तो गाइस, ऐसा इसलिए क्यों होता है क्योंकि जब भी हम स्नीज़ करते हैं यानी छींकते हैं तो हमारा जो हार्ट होता है वो 1 मिलीसेकंड के लिए स्टॉप कर जाता है। इस वजह से लोग ब्लेस यू कहते हैं। अगर आपको ऐसे इंटरेस्टिंग फैक्ट और जानना है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस।